इस अश्वगंधा को खांसी में भी प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि बहुत कम लोग जानते हैं कि अश्वगंधा खांसी में भी प्रयुक्त होती है। तो आप इसको काढ़ा बना करके इसके जड़ों को कूट करके थोड़ा सा आप उबाल करके चाय की तरह से भी आप इसको पी सकते हैं। खांसी के लिए यह अश्वगंधा एक दिव्य औषधि है। अश्वगंधा वो सिर्फ गंध ही नहीं, घोड़े की तरह से इसके अंदर घोड़े की जैसी ताकत भी है। संसार में हॉर्स पावर भी उसी से मापा जाता है, क्योंकि शक्ति की माप जो है वो घोड़े से की जाती है। तो ऋषियों को पहले से पता था जिस दिन दुनिया के अंदर शक्ति को मापेंगे तो घोड़े से तुलना की जाएगी। तो ऋषियों ने इस पौधे की शक्ति को घोड़े से मापा। जिनको बहुत कमजोरी है, इस पौधे को पाउडर करके एक एक चम्मच सुबह शाम लीजिए दूध के साथ, उससे आपकी ताकत बढ़ेगी, उससे आपके शरीर के अंदर स्फूर्ति और नई ताजगी आएगी। इसके अतिरिक्त जिनको किसी भी तरह से प्रमेह की शिकायत है, प्रदर की शिकायत है, या बहुत कमजोरी है, धातु रोग है, धातु क्षीणता है, उसमें भी यह आपको शक्ति देगा और उस प्रमेह से, प्रदर की बीमारी से आप सदा के लिए मुक्ति पाएंगे। यदि आप डायबिटिक भी हैं तो इसके पाउडर को सेवन करके आप शक्ति पाएंगे। जो शुगर के रोगी हैं उनकी शारीरिक क्षीणता हो जाती है, उनको कमजोरी आ जाती है और बेचारे वो परेशान और दुखी रहते हैं, उनके लिए भी यह अश्वगंधा एक वरदान है, एक दिव्य औषधि है। तो आइए उसमें भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। अच्छी तरह से आप इसका प्रयोग करें और अपनी कमजोरी को दूर करें। इसके